स्टार्ट करो। इस तरीके से धड़धड़ा रही है। बोलते इसको देखते हैं क्या निकलता है। एसी चलाने पे तो बहुत ज़्यादा कर रही है, पूरी धड़धड़ाने लग रही है। हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं स्कोडा सुपर पेट्रोल वर्जन। इसके अंदर जो प्रॉब्लम आ रही है वो है कि ये मिसफायर कर रही है, बहुत ज़्यादा गाड़ी मिसिंग कर रही है। और एसी चलाते हैं तो बिल्कुल ही गाड़ी घुट जाती है, चलने को राज़ी नहीं होती, आगे बढ़ती नहीं है। तो बहुत ज़्यादा धड़धड़ा रही है, उसको हम सॉल्व करेंगे और दिखाएंगे कि किस चीज़ की प्रॉब्लम थी। तो ये देख सकते हो, अभी मैंने गाड़ी स्टार्ट कर रखी है, इसके अंदर कंटिन्यू लाइट भी आ रही है EPC की। तो और ये देख सकते हो, अगर आपको दिख रहा हो तो कितनी ज़्यादा धड़धड़ा आ रही है गाड़ी, हिल रहा है ना सेंट का। और अभी मैं गाड़ी को बंद करके स्टार्ट करता हूँ। लाइट सारी चली जाएगी, ठीक है, मगर थोड़ी देर स्टार्ट रहेगी गाड़ी तो ये लाइट आ जाएगी। अभी बिल्कुल स्मूथ है, ये देखो धड़धड़ाने लग गई, ये देखो अभी अप डाउन होने लगी थी तो ये धड़धड़ा रही थी। अगर मैं रेस दूंगा, ये शुरू हो गई धड़धड़ाना, ये देखो। रेस नहीं दे रहा हूँ मैं, स्कैनर इसके अंदर मैंने लगा रखा है और अभी स्कैन भी करेंगे। स्कैन करते हैं क्या प्रॉब्लम आ रही है इसके अंदर, क्या फॉल्ट आ रहा है, वो भी इसको देखेंगे। तो अभी स्कैन करके लेते हैं और थोड़ा काम कर लेता हूँ। स्कैनर लगा के ले लिया हमने, ओके। ETTC हो नहीं रहा भाई, ये बैग जाना पड़ेगा क्या। 6 फॉल्ट आ रहे हैं इसमें, तो ये देख सकते हो, ये सारे इसके अंदर फॉल्ट आ रहे हैं। इग्निशन कॉइल लेवल 2 लो, इग्निशन कॉइल P, हाइट सिलेंडर 3, ऑयल प्रेशर। तो ये जो फॉल्ट आ रहे हैं ये इस मिसिंग के कारण आ रहे हैं, ठीक है। ये जो है ऊपर वाला ये तो अलग है, ऑयल का है तो ठीक है। बाकी ये जो आ रहे हैं ये कॉइल के थ्रू ही आ रहे हैं, ठीक है। ये फ्यूल लेवल का आ रहा है, ये अलग है। तो हमारे को इस पे काम करना है। ये 3 नंबर सिलेंडर हो गया, ठीक है। 3 नंबर सिलेंडर के कारण ही ये हमारे 3 जो फॉल्ट हैं, 1 2 3, ये तीनों फॉल्ट इस सिलेंडर की वजह से आ रहे हैं, 3 नंबर की। तो हम 3 नंबर को चेक करेंगे, चेक तो सारों को ही करेंगे। और ये देखो EPC की लाइट आ गई ना तुम्हारी, तो ये लाइट ऐसे चलते ही आ जाती है। बाकी इसको हम काम करेंगे। एक बार इस गाड़ी को क्या कर दिया, पैक कर दिया पूरा। बाकी फॉल्ट भी डिलीट करके देख लेंगे। अब काम शुरू करते हैं इसका। ये कवर हटा के, ये जो 3 नंबर का है इसको हमारे को चेक करना है। ये हटा लेंगे कवर, ठीक है। नीचे से भी इस तरीके से कवर हटा के लेंगे। और ये जो कपलर है, और ये चारों को प्लग भी चेक करेंगे। इसके प्लग के अंदर भी कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, प्लग भी चेक करेंगे। गर्म हो रही है भाई, इसको निकाल के लेते हैं। तो अभी एक चीज़ और दिखाता हूँ। ये कपलर लगा के वापसी, ये लगाया, ये सब लगाया, अरे लग जा जाने वाला, ठीक है। अब किस तरीके से एक बार चेक कर सकते हो। अभी इसको पहले स्टार्ट करते हैं गाड़ी को। अभी ये जो गाड़ी स्टार्ट है देखो मिसिंग कर रही है, ठीक है, दिख रहा होगा आपको। एक एक कपलर निकाल के देखना है। ये देखो ये घुटने लग गई, ठीक है, इसको लगा दो। ये काम कर रहा है हमारा, ये देखो चेंज हो गया साउंड, इसको लगा दो। ये देखो कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा, 3 नंबर का निकालने के बाद कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा। इसको लगा दो। 4 नंबर निकाला, देखो पहले घुटेगी फिर रेस लेगी, ठीक है। तो ये 3 नंबर की हमारी कॉइल ख़राब है और हम प्लग भी खोलेंगे इसके। तो अभी इसको कॉइल को चेंज करेंगे, मंगाते कॉइल। तो अभी जो हमने चारों कॉइल खोल के ले चुके हैं, ठीक है, देख सकते हो। अरे पहले ही तू गिर जा। चारों प्लग और चारों कॉइल, प्लग के अंदर हमारे को डाउट निकला है। जैसे ये देख सकते हैं 1 नंबर का है, ठीक है, 2 नंबर का है और ये 3 नंबर का जो हो रखा है इस तरीके से। इसके बारे में बताएंगे कि ये क्यों कंडीशन इसकी हुई है। तेल इसके अंदर आ रहा है, ठीक है, 4 नंबर का है, इसमें हल्का आ रहा है।
मगर ये जो 3 नंबर का है, 3 नंबर का ये हमारे में फॉल्ट आ रहा था और इसकी ये दिक्कत दिखा रही थी। पहले मैं क्या करूँगा, इसको पहले कंप्लीट करूँगा और कॉइल पुरानी ही लगाऊँगा। और ये देख सकते हो आप, ये हमने चारों प्लग जो है दे रखे हैं ओरिजिनल, और इसको इंस्टॉल करेंगे गाड़ी के अंदर और उसके बाद कॉइलें पुरानी लगाएंगे, फिर स्टार्ट करेंगे। तो अभी कॉइल का फॉल्ट वगैरह कॉइल का ही फॉल्ट दिखाएगा, बाकी ये प्लग इसके ख़राब हो रखे हैं। तो प्लग चेंज करेंगे, उसके बाद डाउट होगा तो कॉइल चेंज करेंगे। तो चलते हैं, इसको पहले कंप्लीट करते हैं पूरा। तो अभी जो है हमने कॉइलें प्लग लगा के ले चुके हैं इसके अंदर। अबे रोशनी कहाँ गई, ठीक है। और कॉइल जो है इसकी अभी लगा के लेते हैं। अब इसको एक बार स्टार्ट करेंगे। कपलर भी इसका ख़राब सा हो रहा है, देख सकते हो। इसको भी ठीक करेंगे बाद में। आराम से बैठ जा। कपलर बहुत जल्दी इसके ख़राब हो जाते हैं, तो प्यार से इसको निकालोगे तो कभी ख़राब नहीं होंगे। इस तरीके से चट बोलना चाहिए। हाँ भाई, चलो गाड़ी को भी स्टार्ट करते हैं। जुनैद रहियो, मारियो सर। तो गाड़ी को एक बार स्टार्ट करवा के लेते हैं। हो जाना चाहिए अब तक तो। मारो। तो गाड़ी तो अभी भी मिसिंग मार रही है, देख सकते हो आप, धड़ आ रही है, ठीक है। तो एक बार इसकी ना ये जो कॉइल है इसको चेंज करके देखेंगे। इसको चेंज करके लेते हैं, बस चेंज करते हैं फिर देखते हैं इसको। तो इसके अंदर ये वाली डालेंगे। कॉइल पुरानी है मगर इसको डाल के देखते हैं, है ठीक। मगर कपलर निकाला, कॉइल निकाली, दूसरी लगाई, ये कपलर लगाया, बैठा दी। ये कपलर क्यों निकल गया, ख़राब हो रहा है ना ये हमारे। इसको परमानेंट करेंगे कपलर को। चलो अभी स्टार्ट करके देखते हैं गाड़ी को। दुनिया छोड़ दी हमने तेरे खातिर मौला। तो गाड़ी हाफ सेल्फ स्टार्ट है और मिसिंग बिल्कुल भी नहीं है। तो पहले मिसिंग कर रही थी, ये देख सकते हो आप, बिल्कुल स्मूथ है। तो इसकी जो थी वो कॉइल भी ख़राब थी, जिसके कारण ये प्रॉब्लम आ रही थी। वैसे प्रॉब्लम तो इसके अंदर लाइटें वगैरह भी काफ़ी सारी आ रही हैं जो दिख रही हैं। ये लाइट हल्की हो रही है जो है, ये स्टीयरिंग की। और बाहर से दिखाता हूँ मैं आपको, देख सकते हो। एसी चला हुआ है, एसी बंद करते हैं। एसी चलने के ऊपर तो और ज़्यादा धड़कन हो जाती है, और एसी बंद कर देगा तो बिल्कुल महसूस नहीं होता। अगर एसी हम बंद करेंगे, अब देखते हैं। ये देख सकते हो आप, बिल्कुल स्मूथ हो गया इंजन, बिल्कुल ही ठीक है। तो वो जो प्रॉब्लम आ रही थी वो किस कारण आ रही थी वो मैं आपको बताता हूँ, चलते हैं अंदर। और वो जो प्रॉब्लम आ रही थी, जो मिसिंग की ज़्यादा कर रही थी, जो प्लग ख़राब था, जो जल गया था, इसका जो है वो पिस्टन ख़राब हो चुका है। इसका अब इंजन खुलेगा, तो हो सकता है नेक्स्ट वीडियो इसके इंजन की आए। और इसी के कारण ये गाड़ी के अंदर मिसिंग बना रही थी। ये गाड़ी बहुत ज़्यादा, इसकी कॉइल ख़राब थी और प्लग ख़राब थे। प्लग एक ख़राब था, चारों मतलब कि हमने चेंज कर दिए, तीनों वैसे होने वाले थे ख़राब, लीक कर गए थे। और इसके अंदर वैसे यही वीडियो थी। अब जो है इसकी नेक्स्ट जो वीडियो आएगी वो इंजन की आएगी। और अभी देख सकते हो आप, बिल्कुल ही स्मूथ है। गाड़ी का भी टेम्परेचर भी बढ़ा नहीं है 90 तक। बाकी गर्मी इतनी हो रही है, 5 मिनट के अंदर 90 टेम्परेचर पहुंच जाता है स्कोडा गाड़ी का तो वैसे भी। और अभी एसी चला लेता हूँ भाई, गर्मी ज़्यादा हो रही है। तो ये एक छोटी सी वीडियो थी। प्लग मैंने साइड में लगा रखा है, देख सकते हो आप किस तरीके से इसका प्लग ख़राब हो रखा है। तो वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।